Hello everyone. So today we'll continue with the CAT previous year question series, and this will be the LRDI set number 66 from CAT 2018 paper. Now we'll look at the question. Okay. So the question says A, B, C, and D are four female students, and A, B, C, and D are four male students. Each of them each of them studies in one of the three institutes X, Y, and Z. Each student majors in one subject among marketing, operations, and finance, and minors in a different one among these three subjects. ठीक है? The following facts are known about the 8 students. तो हमें क्या पता है कि हमारे पास तीन तो मेल स्टूडेंट्स हैं, सॉरी चार, एंड चार फीमेल स्टूडेंट्स हैं. जो मेल स्टूडेंट्स हैं वो कौन कौन है? ए, बी, सी एंड डी, बेसिकली अमित, वरुण, चेतन एंड देव. एंड फीमेल स्टूडेंट्स आर ए, बी, सी एंड डी अगेन, विच आर एड्रियाना, बंदिता, चित्रा एंड डेजी. ओके, तो हमारे पास ये 8 स्टूडेंट्स हैं, एंड each of them belongs to either one of the institute X, Y and Z. तो एक इंस्टीट्यूट हमारे पास कॉलम है, रो है सॉरी, एंड एक सब्जेक्ट में वो मेजर कर रहे हैं, एक में वो माइनर कर रहे हैं. ठीक है, सो दिस इज द टेबल विल हैव. ठीक है, अब हमें क्या कह रहे हैं आगे फर्दर. 3 स्टूडेंट्स आर फ्रॉम एक्स, 3 आर फ्रॉम वाई एंड द रिमेनिंग 2 स्टूडेंट्स बोथ फीमेल आर फ्रॉम जेड. तो हमें पता है 3 एक्स के हैं, 3 वाई के हैं, एंड 2 रिमेनिंग स्टूडेंट्स आर फ्रॉम जेड विच आर बोथ फीमेल. ठीक है, 2 फीमेल्स हैं इसमें. ठीक है, तो पहले वाला हमने देख लिया. Both the male student from Y minor in finance while the female student from Y majors in operation. तो हमें पता है इसमें 2 मेल हैं एंड एक फीमेल है Y में. तो बचे कितने हमारे? 2 मेल हो चुके हैं, तो इसमें भी बचे हुए 2 मेल्स इसमें होंगे एंड बची हुई एक फीमेल X में होगी. सो वी नो दैट इन बोथ X एंड Y there are 2 males and 1 female, and in Z both of them are females. ठीक है, इतना हमें पता चल गया. बट वी डोंट नो which 2 of them are from Y and which one of the female is from Y, so we cannot comment about the second situation, second statement anymore. ठीक है, coming to the third statement, only one male student majors in operations while 3 female students minor in marketing. Still we cannot say anything about this statement. तो 2 का हमें कुछ नहीं पता है, 3 का हमें कुछ नहीं पता है. ठीक है, now the fourth statement says one female student and 2 male students major in finance. Again, we cannot comment anything about this fourth statement. Coming to the fifth statement, it says A and D are from the same institute, Adriana and Deb. So basically, Adriana is this one and Deb is this one. So these two are from the same institute, marked in green. ठीक है, Daisy and Amit are from the same institute. तो इनको हम रेड में मार्क करते हैं. डेजी ये वाली है फीमेल डी, एंड अमित मेल ए आर फ्रॉम द सेम इंस्टीट्यूट. ठीक है, तो हमने ये वाली फिफ्थ वाली इस कंडीशन देख ली है, दैट दीज टू आर फ्रॉम द सेम इंस्टीट्यूट एंड दीज फोर बेसिकली आर फ्रॉम अ कपल. ये ए और डी ये वाले सेम इंस्टीट्यूट में, एंड ये वाले ए एंड ये वाला डी आर फ्रॉम द सेम इंस्टीट्यूट. ठीक है, now coming to the sixth statement, it says Barun is from Y and majors in operation. Barun is a male and male wala B is from institute Y and he majors in operations. ठीक है, Chetan is from X, Chetan is from X and majors in finance. ठीक है, तो हमने सिक्स स्टेटमेंट भी देख ली. इसमें लिखा है डेजी माइनर्स इन ऑपरेशंस. डेजी जो है वो माइनर किस कर रही है, किसमें?
ऑपरेशंस में। तो सेवन स्टेटमेंट भी हमने देख ली। अब हमारे पास बच्ची कौन सी है? 2, 3 एंड 4। सेकेंड स्टेटमेंट क्या कह रही है? बोथ द मेल स्टूडेंट्स फ्रॉम वाई माइनर इन फाइनेंस। वी नो दैट वन मेल स्टूडेंट फ्रॉम वाई इज बी, he will be minoring in finance, but we don't know the other male student from Y. It can be either A or it can be D also. ठीक है? While the female student minors in marketing, sorry, uh, while the female student from Y majors in operations. So of course that female student from Y cannot be D because D is minoring in operations. We need someone who is majoring in operations. ठीक है? So who will be that girl? हमें पता है कि Z के पास जो दो स्टूडेंट्स हैं वो दोनों फीमेल है, और हमें ये पता है कि A एंड D एक ही इंस्टीट्यूट में लाई करते हैं। सो दे विल बी ईदर X और Y, दे कैन नॉट बी Z। X और Y, इट कैन नॉट बी Z बिकॉज Z में जो दोनों स्टूडेंट है वो फीमेल्स हैं। बट डेजी के साथ साथ अमित भी पढ़ रहा है, सो डेजी कैन नॉट बी फ्रॉम Z, शी हैज टू बी ईदर फ्रॉम X एंड Y। सिमिलरली फॉर एड्रियाना A, she has to be either from X or from Y. She cannot be from Z because Z में दोनों फीमेल्स हैं, एड्रियाना के साथ देव भी है एक मेल। So the only two females which can be from Z are who? B and C. We know that these two are from Z. ठीक है? अब ये कह रहा है, सेकंड स्टेटमेंट कह रही है कि फीमेल स्टूडेंट फ्रॉम Y मेजर्स इन ऑपरेशंस। So the female student from Y can be either from here or from here. ये दो तो फीमेल स्टूडेंट Z से हैं। अब वो मेजर कर रही है ऑपरेशंस में, वो ये वाली तो हो नहीं सकती, डी तो हो नहीं सकती डेजी, बिकॉज शी इज माइनरिंग इन ऑपरेशंस। सो दैट पर्सन फ्रॉम वाई हु इज मेजरिंग इन ऑपरेशंस हैज टू बी हु? एड्रियाना। यही एक पॉसिबल ऑपरेशन वाई का है, पॉसिबिलिटी है जो वो मेजर कर सकते हैं ऑपरेशन में से। तो इसका मतलब वो कहाँ से है? ये वाई से है एड्रियाना। इसका मतलब एड्रियाना इज फ्रॉम वाई, एंड इफ एड्रियाना इज फ्रॉम वाई then Dev is also from Y because Adriana and Dev are from same institute. We have marked it with green. And if Adriana is from Y, then Daisy has to be from X because एक female X की भी है. And if Daisy is from X, then this Amit also has to be from X because Daisy and Amit are from the same institute marked by red. ठीक है? तो अगर हम फर्स्ट स्टेटमेंट देखें, सॉरी सेकंड स्टेटमेंट अगेन देखें, now we know that both the male students from Y minor in finance. Now we know both the male students from Y, which are B and D, said they both minor in finance, while the female student from Y, which is A, Adriana, majors in operations. So we are done with the second statement. Coming to the third statement, only one male student majors in operation, which is B. He's already majoring in operation. Nobody else can major in operation. That means what? अगर Y की बात करें तो Y माइनर कर रहा है फाइनेंस में, उसके पास मेजर करने के लिए क्या ऑप्शंस थे? एक ऑपरेशन और एक मार्केटिंग। बट ऑपरेशंस वो कर नहीं सकता बिकॉज ओनली वन ऑफ देम इज मेजरिंग इन ऑपरेशंस, so this one has to be मार्केटिंग। ठीक है? while 3 female students minor in marketing, डेजी जो है वो माइनर करी ऑपरेशंस में, सो जो रिमेनिंग 3 जो हैं वो तीनों की तीनों मार्केटिंग में माइनस कर रही होंगी, क्योंकि ओनली 3 आर लेफ्ट एंड ऑल 3 वुड बी डूइंग मार्केटिंग। एंड दिस कैन नॉट बी ऑपरेशन बिकॉज एक ऑपरेशन हो चुका है, सो ए ऑपरेशन नहीं कर सकता, ही हैज टू डू ईदर मार्केटिंग एज अ मेजर और फाइनेंस एज अ मेजर।
ठीक है, तो हमने ये वाला थर्ड स्टेटमेंट भी देख लिया है, that only one male student is doing operations as a major while the three female students are doing marketing as minor. ठीक है, अब फोर्थ स्टेटमेंट क्या कह रही है, वन फीमेल एंड टू मेल स्टूडेंट्स मेजर इन फाइनेंस। हमें पता है तीन मेल स्टूडेंट्स का तो मेजर्स हमें पता है, एक का ऑपरेशन, एक का फिन, एक का मार्केटिंग। बट हमें इसमें पता है कि दो मेल स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो मेजर कर रहे होंगे फाइनेंस में। तो एक तो सी हो गया, दूसरा कौन हो जाएगा, ए। सो इट कैन नॉट, ही कैन नॉट डू मार्केटिंग एज अ मेजर, ही हैज टू डू व्हाट, फाइनेंस एज अ मेजर। ठीक है, इतना हमें पता चल गया। सो टू मेल स्टूडेंट मेजरिंग इन फाइनेंस तो हो गया, बट वन फीमेल स्टूडेंट, वो कौन सी है फीमेल स्टूडेंट जो मेजर कर रही होगी फाइनेंस में? इट कैन बी ईदर ऑफ द थ्री, इट कैन बी इधर बी और सी और डी, वी डोंट नो विच वन येट। बट एक फीमेल स्टूडेंट ऐसी है जो मेजर कर रही है फाइनेंस में, जो हमें नहीं पता अभी तक। ठीक है, सो हमने सारी कंडीशंस देख ली है। नाउ लेट्स कम टू द क्वेश्चंस। क्वेश्चन वन सेज, हु आर द स्टूडेंट्स फ्रॉम इंस्टीट्यूट जेड? जेड से कौन है, बी और सी, ये दोनों। सो बी एंड सी, ऑप्शन नंबर सी। वी आर डन विद द फर्स्ट क्वेश्चन। हमने द सेकंड क्वेश्चन, विच सब्जेक्ट डज देब माइनर इन? देब जो है वो किस में माइनर कर रहा है, फाइनेंस में। तो इसका आंसर क्या है, फाइनेंस, विच इज ऑप्शन नंबर सी। डन विद सेकंड क्वेश्चन आल्सो। नाउ मूविंग ऑन टू द थर्ड क्वेश्चन, विच सब्जेक्ट डज अमित मेजर इन? अमित मेजर किस में कर रहा है, फिन में, विच इज ऑप्शन नंबर सी। अगेन we're done with third question also. Now the fourth question says, if Chitra majors in finance, which subject does Bandita major in? हमें पता है सिर्फ एक लड़की ऐसी है जो मेजर कर रही है फाइनेंस में। फोर्थ कंडीशन कह रही है वन फीमेल एंड टू मेल स्टूडेंट्स मेजर इन फाइनेंस। नाउ इट सेज दैट दैट वन पर्सन इज हु, दैट वन पर्सन इज चित्रा मेजरिंग इन फाइनेंस। तो हमें ये कह रहा है फोर्थ कंडीशन में, लेट्स से अगर चित्रा मेजर कर रही है फाइनेंस में, देन कौन से सब्जेक्ट में बी मेजर कर रही होगी? बी किस में मेजर कर रही होगी फिर? फाइनेंस एक ही लड़की कर सकती थी मेजर, वो सी ने कर लिया। बी माइनर कर रही है मार्केटिंग में, तो उसके पास कौन सा ओनली ऑप्शन बचा बचा टू मेजर इन? फाइनेंस में वो मेजर कर नहीं सकती है, मार्केटिंग में वो मेजर कर नहीं सकती है। सो द ओनली ऑप्शन लेफ्ट फॉर हर टू मेजर इन इज व्हाट, ऑपरेशंस। सो इसका आंसर क्या हो गया, बंदिता जो है वो मेजर किस में कर रही होगी, ऑपरेशन में, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, so we have done this question also, and I hope this set was clear to every one of you. For any further queries, you can reach out to us on the following number, or you can reach out to us on WhatsApp or the given email ID. Thank you.